एक गांव में एक छोटी सी चिड़िया रहती थी। वह बहुत छोटी थी, इसलिए मैं बहुत दूसरे छोटी पक्षी हूँ। उसका हाँ, तुम बहुत मजाक छोटी हो, उड़ाते हमारा थे। मजाक उड़ाते हैं। क्योंकि तुम एक दिन तेज आंधी आई और सबके घोंसले टूट गए। छोटी चिड़िया ने हिम्मत नहीं हारी। उसने एक एक तिनका जोड़कर नया घोंसला बनाया। उसे देखकर बाकी पक्षियों ने भी मेहनत शुरू की। कुछ ही दिनों में सबके नए घोंसले बन गए। बहादुर हो तुम। अब हाँ, सब तुम्हारी चिड़िया हिम्मत की देखकर हम भी हिम्मत की साहसी बन गए। तुम तारीफ सबकी करने वजह लगे। से हम सब तुम पर गर्व करते हैं।